अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ। मैं हूँ मदनी ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज आपकी खिदमत में जिस गाड़ी के हवाले से मैं रिव्यू लेकर हाज़िर हुआ हूँ वो एक टोयोटा वीगो डाला है। तो काफ़ी अच्छी कंडीशन में ये गाड़ी मौजूद है और आपको भी ये गाड़ी काफ़ी पसंद आने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, ये गाड़ी इंटीरियर के लिहाज से टोटल जेन्युइन बताई गई है। बात करें इस गाड़ी के एक्सटीरियर के बारे में, तो एक्सटीरियर इस गाड़ी का टोटल जेन्युइन है। सिर्फ कुछ पीसेस इस गाड़ी के एक्सटीरियर के थोड़े से शॉवर्ड हैं, बाकी इस गाड़ी का एक्सटीरियर जो है वो जेन्युइन कंडीशन में है। मॉडल इस गाड़ी का जो है वो 2013 का बताया गया है। बेज इस गाड़ी का इंटीरियर है। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में, तो 2KD डीज़ल इंजन इस गाड़ी में आपको इंस्टॉल्ड मिल जाएगा, जिसकी कैपेसिटी जो है वो 2500 सीसी है। एसी इस गाड़ी का बिल्कुल ओके है। गियर भी इस गाड़ी का अच्छी कंडीशन में है। और दोस्तों, ओरिजिनल रूल और TRD किट्स इस गाड़ी में आपको इंस्टॉल्ड मिल जाएंगी। इसके अलावा इस गाड़ी के इंटीरियर में आपको एक एंड्रॉयड पैनल भी इंस्टॉल्ड मिल जाएगा बैक कैमरे के साथ। ABS इस गाड़ी में मौजूद है। एयरबैग्स भी इस गाड़ी में आपको मिल जाएंगे। मिरर्स के लिहाज से अगर बात करें तो ऑटो इस गाड़ी के मिरर्स बताए गए हैं। कीलेस एंट्री है इस गाड़ी की। ये गाड़ी 4x4 है और 4x4 सिस्टम भी इस गाड़ी का परफेक्टली वर्किंग है। ओरिजिनल एलॉय रिम्स इस गाड़ी में आपको इंस्टॉल्ड मिल जाएंगे। और टायर्स के लिहाज से बात करें तो मैक्स टायर्स इस गाड़ी में, रोड मैक्स टायर्स इस गाड़ी में इंस्टॉल किए गए हैं। छत पर इस गाड़ी के आप देख सकते हैं कैरी बॉय रूफ रैक इस गाड़ी की छत पर इंस्टॉल किया गया है। इसके अलावा इस गाड़ी में बैक इंपोर्टेड लगेज बॉक्स भी इंस्टॉल्ड है। ओरिजिनल बुक रिटर्न फाइल इस गाड़ी की मौजूद बताई गई है। ओरिजिनल फैब्रिक इस गाड़ी की सीट्स हैं। रजिस्ट्रेशन के लिहाज से अगर बात करें तो सिंध की इस गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बताई गई है। इंटीरियर, सस्पेंशन, इंजन और गियर, ये चार चीज़ें इस गाड़ी में जो हैं वो बिल्कुल ओके परफेक्ट बताई गई हैं। टायर्स इस गाड़ी के 80% अच्छी कंडीशन में है और बॉडी इस गाड़ी की जो है वो 90% आपको साफ़ सुथरी कंडीशन में देखने को मिल जाएगी। आसान लफ्ज़ों में ये गाड़ी बिल्कुल ट्रबल फ्री है, बिल्कुल वर्क फ्री गाड़ी है। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी की लोकेशन के बारे में, तो ये गाड़ी आपको लाहौर सिटी में 4x4 मोटर्स समनाबाद की लोकेशन पर देखने को मिल जाएगी। 4x4 मोटर्स एक उनके शोरूम का नाम है, तो आप इसकी लोकेशन पर विज़िट करके इस गाड़ी को ख़रीद सकते हैं। दोस्तों, इंटीरियर का लुक भी इस गाड़ी का आप देख सकते हैं। डोर्स इस गाड़ी के काफ़ी अच्छी कंडीशन में आपको इंटीरियर में देखने को मिलेंगे। डैशबोर्ड की कंडीशन भी इस गाड़ी की आपके सामने है। तो दोस्तों, गाड़ी माशाल्लाह से बिल्कुल ओके है। कीमत इस गाड़ी की जो है वो डिटेल के मुताबिक 43 लाख रुपए बताई गई है। तो अगर आप में से कोई भाई इस गाड़ी में दिलचस्पी रखते हैं तो वो इस गाड़ी के मालिक से रब्ता कर सकते हैं। मैंने इसके मालिक का रब्ता नंबर जो है वो अपने फेसबुक पेज पर अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक आपको मेरी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये थी हमारी आज की हाइलुक्स गाड़ी के हवाले से एक वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपको ये गाड़ी काफ़ी पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल के निशान को एक्टिव ज़रूर करें। मिलेंगे इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।